ये खानेवाल का 1/2 मेगावाट का प्रोजेक्ट था जो कुछ टाइम पहले ठीक किया गया था, 1-1.5 हफ़्ते पहले। मैंने अपनी उसके ऊपर वीडियो भी डाली थी और यहाँ पर जो स्पार्किंग की वजह से जो साइड केबल थी वो नहीं डाली गई थी, लेकिन 1 हफ़्ते के बाद ही जो है वो दोबारा ख़राब हो जाता है। और इसका जो अब ये फ़ॉल्ट आया है वो अब हम आपको दिखाते हैं। ये देखें, ये सारी केबल्स जो हैं वो जल चुकी हैं। ये जो आखिरी लाइन है, आखिरी 2 लाइनें जो इसकी लगी हुई हैं 36-36 की पेयरिंग के साथ, उनकी केबल हैं और ये यहाँ से सारी जल चुकी हैं। इससे पहले ये पीछे से जली थी और वहीं से रिपेयर कर दी गई थी आगे बिना चेक किए। अब जब ये आगे फिर से दोबारा ख़राब हुआ है तो अब ये अगला निकाला गया तो आगे से भी ये केबलें हीट अप होकर जल चुकी थी।